अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। अक्सर औकात आप देखते हैं कि आपका जो एसी का मॉडल है वही आपके किसी और रिश्तेदार के घर भी लगा हुआ है, पर उसका बिल थोड़ा आ रहा है, आपका ज़्यादा आ रहा है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि वो ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं कि जिनकी वजह से एक ही एसी का मॉडल है, एक ही कंपनी है, पर रिज़ल्ट मुख्तलिफ है। तो मैं कुछ आपको ऐसे पॉइंट्स बताने लगा हूँ जिन पे अमल करके आप अपने इन्वर्टर एसी का बिल काफ़ी कम कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको टाइम पे मिल सकें। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं उमर अवान फ्रॉम चैनल टेक अप्लायंसेस। व्यूअर्स, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो डाली एलजी के डुअल इन्वर्टर की। उसमें मैंने अपना दिखाया कि 6 घंटे में वो 1 यूनिट कंज्यूम कर रहा था। उस पर मुझे लोगों के बड़े मज़े के कमेंट्स है, कईयों ने कहा झूठ है, कईयों ने कहा जी गलत बयानी कर रहा है। तो मैंने लिटरली उन कमेंट्स को बड़ा एंजॉय किया। अगर आप वो वीडियो देखना चाहें तो वो देख भी सकते हैं, मैं लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो उसमें क्या वजह थी कि उसमें मैंने इन फैक्टर्स को नज़र में रख के अपना एसी उसके मुताबिक लगवाया हुआ है, और मैंने ये जो आज आपको फैक्टर्स वीडियो में बताऊंगा वो सारे फैक्टर्स मैं ऑलरेडी इंप्लीमेंट कर रहा हूं उस पर। तो उसमें सबसे पहला जो फैक्टर है, आपने अपना रूम साइज देख के एसी का टन डिसाइड करना है। मतलब कि आपका रूम है अगर जी 250 स्क्वायर फीट का, मतलब उसकी लंबाई और चौड़ाई आप आपस में ज़रब देते हैं, तो अगर वो 250 स्क्वायर फुट का है तो आप उसमें 1 टन लगा रहे हैं तो आपके 1 टन लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। देखिए, आप पहले से डिसाइड कर लेते हैं कि हमने 1 टन लेना है, कमरे को नहीं देखते कि कमरे का साइज़ क्या है। उसमें तो इन्वर्टर लगाने का फिर फ़ायदा ही नहीं है। आप अगर छोटा लगा रहे हैं, आप समझते हैं कि हम लोग छोटा एसी लगाएंगे उसका बिल कम आएगा, इन्वर्टर में ये चीज़ ख़त्म हो चुकी है। अगर आप कैपेसिटी से छोटा लगाएंगे तो बिल ज़्यादा आएगा। आप जितना रूम साइज़ है उसके मुताबिक एसी लगाएंगे। अब आपने 1.5 टन का लगाना है, मैक्सिमम आप 230 स्क्वायर फुट 240 स्क्वायर फुट तक आप 1.5 टन का लगा लें मैक्सिमम। अब आप 300 स्क्वायर फुट पे अगर 1.5 टन का लगा रहे हैं तो आपका वो अंडर कैपेसिटी हो गया। इसी तरह 1 टन का आप 200 स्क्वायर फुट पे लगा रहे हैं तो वो अंडर कैपेसिटी है। आप उसके मुताबिक लगाएंगे तब आपको वो कूलिंग भी अच्छी देगा और उसकी जो एनर्जी कंजम्पशन है वो भी कम होगी। तो सबसे पहला पॉइंट आपने ये ज़हन में रखना है, एसी लगाते हुए पहले अपने कमरे का साइज देखें फिर एसी डिसाइड करें। दूसरा पॉइंट है कि आपका जो रूम है उस पर डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है कि नहीं। अगर आपका ग्राउंड फ्लोर पे है, उसके ऊपर एक और रूम है, फिर तो कोई इशू नहीं है। पर अगर आपका फर्स्ट फ्लोर है और डायरेक्ट उस पर सनलाइट पड़ती है तो फिर बेहतर है उस रूम को किसी तरह कवर करें, या ऊपर उसके कोई शेड आ जाए या आप उसको फॉल सीलिंग करा लें तो सबसे बेस्ट है। अगर फॉल सीलिंग आप कराते हैं तो जो ओरिजिनल रूफ होता है उससे तकरीबन 1 से 1.5 फुट का फ़र्क आ जाता है। उसकी वजह से जो हीट होती है ना वो नीचे नहीं आती, तो आपके कमरे का टेम्परेचर कम हो जाता है और आपका जो एसी है उसको परफॉर्म करने में ना कम कैपेसिटी लगती है। उसकी वजह से वो वाट्स भी कम लेता है और यूनिट्स भी कम कंज्यूम करता है। तो ये आप ज़रूर नज़र में रखें। तीसरा पॉइंट है कि अपने आउटडोर यूनिट को किसी शेड में रखें। कोशिश करें उसके ऊपर डायरेक्ट धूप ना पड़े। अगर उस पर डायरेक्ट धूप पड़ेगी तो उसको जो है ना परफॉर्म करने में ज़्यादा मुश्किल पेश आएगी और वो ज़्यादा यूनिट्स कंज्यूम करेगा। उसको आप किसी छाँव वाली जगह पे रखें, या कोई ऐसा जहाँ पे कोई दीवार का शेड सा बन रहा हो, या उसके ऊपर कोई शेड बनवा के उसके ऊपर ग्रीन कपड़ा लगवा दें जो आजकल आए हुए हैं, या फाइबर की शीट लगवा दें। कोई इतना महंगा खर्चा भी नहीं है, पर आपका ये है कि उससे आपका जो बिल में काफ़ी फ़र्क आ जाएगा। चौथा पॉइंट है, अपने आउटडोर यूनिट को कोशिश करें कि इनडोर के करीब रखें, क्योंकि जितना आप उसको दूर रखेंगे उसमें जो कोल्ड एयर आएगी उसको ट्रांसफ़र होने में ज़्यादा टाइम लगेगा और कंप्रेसर को ज़्यादा परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी। उसकी वजह से आपके वाट्स इंक्रीज़ होंगे और अल्टीमेटली यूनिट्स भी इंक्रीज़ होंगे। कोई एक्स्ट्रा पाइप ना लगवाएं, कोई 30-40 फुट दूर उसे ना रखवाएं, कोशिश करें करीब तरीन उसे जितना करीब हो सके रखें। पाँचवा पॉइंट है, जब आप अपना एसी का इंडोर यूनिट कमरे में इंस्टॉल कराने लगें तो कम से कम छत से 1 या 1.5 फुट का फासला ज़रूर रखें। उसकी वजह है कि जो ऊपर वाला एसी का पोर्शन होता है वहाँ से कमरे की गर्म हवा ने जाना होता है, एसी वहाँ से खींच के उसे ही दोबारा ठंडा करके आपको देता है। तो अगर उसमें फासला कम होगा तो एसी को मुश्किल आएगी। आपने उस फासले को 1 से 1.5 फुट कम से कम ज़रूर रखना है। छठा पॉइंट है कि आप एसी के लिए एक अपना सेपरेट कोशिश करें, एक सिंगल फेज मीटर अलग से लगवाएं। उससे आपको यह फ़ायदा होगा कि आपका जो इन्वर्टर एसी अगर आप सही तरीके से चलाएं तो 1 मंथ में 250 से 300 यूनिट ही कंज्यूम करता है।
300 यूनिट तक जो वापडा का स्लैब होता है वो काफ़ी कम होता है, तो आपका अंदाजन जो बिल आएगा वो 2500-3000 की रेंज में आएगा, वो काफ़ी आपको फ़र्क पड़ जाएगा। जबकि ऊपर यूनिट्स जाते हैं तो वो काफ़ी इंक्रीज होता जाता है। 7वां पॉइंट, कोशिश करें अपने एसी को 26 या उससे ऊपर 27-28 पे चलाएं। उसकी वजह यह है कि जितना बाहर का और अंदर का टेम्परेचर का डिफरेंस कम होगा ना, उतना आपके एसी को कम परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी और आपका बिल भी कम आएगा। क्योंकि देखा जाए तो अगर 28 भी मेंटेन हो तो बड़ा अच्छा टेम्परेचर है और बड़ा कंफर्टेबल होता है। मैं अगर अपनी बात करूं तो मैं हमेशा एसी 28 डिग्री पे चलाता हूं। उसका फ़ायदा ये होता है कि आप बाहर भी निकलते हैं तो आपको ज़्यादा डिफरेंस नहीं फील होता और कमरे में भी आप कंफर्टेबल बैठे होते हैं। आपको ये तो नहीं कि बंदे ने ऊपर रज़ाई करनी होती है कि बंदा कहेगा यार इसको 16 पे करना है ताकि फुल चिल हो। अब आप देखें अक्सर कंट्रीज इसको बढ़ा रहे हैं। अब जापान है, जापान में गवर्नमेंट की तरफ से उनको कहा गया है कि हर इदारे में, चाहे वो प्राइवेट है चाहे गवर्नमेंट का है, उधर 28 डिग्री पे एसी चलता है, उससे नीचे वो नहीं चला सकते, उनको अलाउ ही नहीं है। तो हमें भी बेहतर है कि अगर आपको 28 पे गर्मी लग रही है तो 27 पे चले जाएं या 26 पे, पर ज़्यादा नीचे नहीं, इतना काफ़ी है। 8वां पॉइंट, अपने एसी का मोड हमेशा कूल पे रखें और फ़ैन ऑटो पे रखें। ऑटो फ़ैन का फ़ायदा ये होता है कि जैसे एसी की ज़रूरत होगी फ़ैन की स्पीड तेज़ कर लेगा, जैसे ज़रूरत होगी उसे महसूस होगा कि अब नहीं है इतना तो वो आहिस्ता कर लेगा। और कूल मोड का ये होता है कि एसी नॉर्मल चलाने के लिए कूल मोड ही होता है। ड्राई मोड उस वक्त यूज़ होता है जब आपको बरसात का मौसम है, आपके कमरे में नमी बहुत ज़्यादा है, तो ह्यूमिडिटी को कम करने के लिए 1 से 2 घंटे चलाने के लिए होता है, नॉर्मल रूटीन के लिए नहीं होता। और जो ऑटो मोड है उसमें एसी की फिक्स सेटिंग होती है, वो उसी पे चलता है और 2 से 3 डिग्री का वेरिएशन करता रहता है, तो उस पर आपको कूलिंग का मज़ा नहीं आएगा। इसलिए आप ऑटो फैन रख के और मोड कूल रखें। 9वां पॉइंट, जब आप फर्स्ट फ्लोर के रूम में इन्वर्टर एसी चलाएं जिसके ऊपर फॉल सीलिंग भी नहीं हुई और डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है, तो आप कोशिश करें कि एसी चलाते हुए आप जो अपना सीलिंग फ़ैन है उसको ना चलाएं। उसकी वजह यह है कि इधर से आप एसी चला रहे होंगे और आपकी डायरेक्ट हीट जो छत पे पड़ रही होगी, फ़ैन वो उसको नीचे लाएगा और आपका रूम दोबारा से गर्म होगा और एसी को ज़्यादा परफॉर्म करना पड़ेगा। अगर आपने उस रूम में फॉल सीलिंग कराई हुई है फिर कोई इशू नहीं है। ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ग्राउंड फ्लोर पे अगर फॉल सीलिंग नहीं भी हुई भी, उसके ऊपर एक और रूम है, फिर कोई इशू नहीं है, फिर आप उसमें फ़ैन इजीली चला सकते हैं। 10वां पॉइंट, कोशिश करें अपने एसी के साथ आप कोई सा भी एनर्जी मीटर एक अच्छी कंपनी का लगाएं। उससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपको रियल टाइम में उसके जो वाट्स कंज्यूम कर रहा है, यूनिट्स कंज्यूम कर रहा है, उनका अंदाज़ा होता रहेगा। उससे आप अपने बिल पे काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल कर सकते हैं। आप यूनिट्स साथ साथ देखते रहेंगे कि अब तक इसने कितने मंथ में या डे में यूनिट्स कंज्यूम कर लिए हैं। 11वां पॉइंट, इन्वर्टर एसी को जितनी देर भी आप चलाएं लगातार चलाएं, चाहे वो 10 घंटे हैं, 15 घंटे हैं, 12 घंटे हैं। आपने पुराने एसी की तरह नहीं करना कि घंटा बंद कर दिया फिर चला दिया, फिर 3 घंटे बंद कर दिया, फिर 1 घंटा चला दिया। आपने अगर कहीं बाहर भी जाना है, घंटे के लिए आधे घंटे का काम पड़ गया, 2 घंटे का काम पड़ गया, अगर उसने रूम मेंटेन किया हुआ है तो उसे चलने दें। आप बेशक चले जाएं, वो चलता रहे, वो कम बिजली कंज्यूम करेगा बनिस्बत इसके कि आप उसे आधे घंटे के लिए बंद कर जाएं या घंटे के लिए वापस आके उसको फिर ऑन करें। उसे लगातार चलाएं, चाहे 10 घंटे चाहे 15 घंटे हों। तो व्यूअर, ये थे वो पॉइंट जिनकी मदद से आप लोग भी अपने बिजली का बिल काफ़ी कम कर सकते हैं। वो जिस कंपनी का भी इन्वर्टर एसी है, आप अगर ये चीज़ें करते हैं तो उसका बिल काफ़ी कम हो जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और अगर कोई आपका सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में भी कर सकते हैं। उसके अलावा फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।